आज बात करते हैं फुलफुलसिया काली मिर्च की। काली मिर्च किस प्रकार खांसी में काम करती है। काली मिर्च मुनफिस मलगम है, यानी मलगम को ख़त्म करने वाली बहुत ही अच्छी दवाई है। काली मिर्च को खांसी में इस्तेमाल किया जाता है। इस्तेमाल करने का तरीका यह है, 5 से 7 काली मिर्च का सफ़ूप लें और एक छोटी चम्मच शहद में मिलाकर इस्तेमाल करें। खांसी के लिए और मलगम को ख़त्म करने के लिए बहुत ही अच्छी दवाई है। इसको इस्तेमाल करें और फ़ायदा उठाएं। दिन में 3 बार इस्तेमाल करें। खांसी एक ही दिन में ख़त्म हो जाएगी।